हेलो फ्रेंड, देखिए ये टंकी है, ये पचक गई है और ये हम सीधा करने जा रहे हैं। और कोशिश करते हैं कि इंशाल्लाह ये इसमें पेंट वेंट ना ख़राब हो। और ये आए हैं मैकेनिक है। मोहम्मद से आया हूँ। ये फयाज भाई का नाम सुन के यहाँ पे आया। बाकी मोहम्मद डेंटर तो बहुत है लेकिन इस टाइप के नहीं है। यहाँ पे क्या है कि डेंट वगैरह जाता नहीं है, इसीलिए मैं यहाँ पे आया। 40 किलोमीटर दूर से आया हूँ यहाँ पे। इंशाल्लाह हम ये करने जा रहे हैं और ये हम करते हुए आपको दिखा भी रहे हैं। ये सीधा हो गया और मालूम दे रहा है कि ये आप लोग कमेंट करिएगा, बताइएगा कि कैसा हुआ है। ना स्टिकर ख़राब हुआ ना कुछ। इंशाल्लाह हम कोशिश करते हैं कि काम अच्छा हो। हाँ, बहुत अच्छा हुआ भाई। मुझे पता था फयाज डेंटर बहुत अच्छा करके देंगे। मैं भी बहुत खुश हूँ, मेरा कस्टमर भी बहुत खुश है देख के। लाइक करिए आप लोग और कमेंट करिएगा। ओके।